नमस्कार, आप देख रहे हैं टीवी 24 और मैं हूं आपके साथ गिरिराज सिंह राठौड़। हरियाणा में आज सुबह वायुसेना के जगुआर विमान की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। बताया यह जा रहा है कि यह लड़ाकू विमान अंबाला एयरफोर्स स्टेशन से उड़ा था और एक पक्षी से टकरा गया। इसके बाद इसकी इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। इस दौरान विमान का मलबा रिहायशी इलाके में गिरा है। हालांकि इस पूरे हादसे में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। बीते कुछ महीनों में जगुआर विमान के साथ ये तीसरी घटना है। साल की शुरुआत में उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में वायुसेना का फाइटर प्लेन जगुआर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। क्रैश होने से कुछ ही देर पहले इस विमान ने उड़ान भरी थी। राहत की बात यह रही कि प्लेन के क्रैश होने से पहले ही पायलट सफलतापूर्वक विमान से निकल गया था। दुर्घटना के बाद विमान कुशीनगर के एक देहाती इलाके के खेत में गिरा। गिरते ही विमान में आग लग गई। जगुआर फाइटर प्लेन ने गोरखपुर एयरबेस से उड़ान भरी थी। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं हरियाणा से, जहां पर अंबाला में इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई जगुआर प्लेन की और क्रैश हो गया प्लेन। विमान के पायलट ने कूदकर अपनी जान बचा ली है। किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। हादसे की वजह क्या रही, ये जांच का विषय है, जिसकी जांच की जा रही है। ये बताया जा रहा है हरियाणा के तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हैं। घरों की छत पर इसका मलबा गिरा। दहशत का माहौल उस इलाके में हो गया जहां पर विमान का मलबा गिरा। और अंबाला से तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर। धुआं किस तरीके से उठा, वहां पर पक्षी के टकराने से ये विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ बताया जा रहा है। इमरजेंसी लैंडिंग की इसकी कोशिश की गई, लेकिन उसके बाद ये विमान क्रैश हो गया। हालांकि पायलट जो है वो सुरक्षित है। तो जगुआर विमान के क्रैश होने की ये कोई पहली घटना नहीं है। ये अब तक तीसरी घटना हो चुकी है और साल के शुरुआत में ही उत्तर प्रदेश में भी इसी प्रकार की घटना सामने आई थी, जहां कुशीनगर में जगुआर विमान क्रैश हुआ था। हालांकि वहां पर भी पायलट्स इजेक्ट कर चुके थे और यहां पर भी पायलट ने इजेक्ट कर लिया, जिसकी वजह से पायलट की जान बच गई। हरियाणा के अंबाला में ये जगुआर विमान क्रैश हुआ और उड़ान भरने के बाद थोड़ी ही देर बाद में पक्षी से टकरा गया विमान, और जिसके बाद इमरजेंसी लैंडिंग की कोशिश की गई, लेकिन उस दौरान ये क्रैश हो गया और कई घरों पर इसका मलबा भी गिरा।